नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का वाक़या। एक दफ़ा मक्का में बारिश नहीं हो रही थी तो वहाँ के कबीले वालों ने यह फैसला किया कि हम सब एक बर्तन में खून से हाथ डुबोकर खाना काबा के पास जाएंगे और काबा को पकड़ कर दुआ मांगेंगे कि बारिश हो जाए। तब हमारे नबी की उम्र सिर्फ 9 बरस की थी। तो जिन लोगों ने कसम खाई थी कि हम काबे के सामने दुआ मांगेंगे उनमें आपके चचा हज़रत अबू तालिब भी मौजूद थे। तो जब आपके चचा जाने लगे तो आपने कहा कि चचा जान आप मुझे भी साथ ले जाएं। तो आपने फरमाया कि नहीं, वहाँ सब बड़े लोग होंगे, बच्चे वहाँ नहीं जा सकते। तो आपने कहा कि चचा जान प्लीज़ मुझे ले जाए ना। तो हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे की चाहत में उनको साथ ले गए। सब काबे का गिलाफ पकड़ कर दुआ मांगते रहे तो काफ़ी टाइम गुजर गया लेकिन बारिश ना हुई। फिर अल्लाह के नबी आगे आए और कहा कि आप सब पीछे चले जाओ। तो आपने अपना चेहरा मुबारक आसमान की तरफ किया तो बादल छा गए। फिर आपने थोड़ा सा चेहरा अपना और पर्दा उठाया तो बारिश शुरू हो गई और मक्का के सब लोग या मोहम्मद कहते हुए अपने घरों में जाने लगे। सुभान अल्लाह। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो